يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِّمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير سورہ اعراف کی آیت نمبر 154 سے 157 تک آج ہم پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَمَّا اور جب سکتا تھم گیا سکتا یسکتو سکوت ہوتا ہے نا خاموشی ہو جانا سکوت طاری ہو جانا تو وہ اسی سے ہوتا ہے سکتا وہ خاموش ہو گیا بھی ہو سکتا ہے وہ تھم گیا یسکتو वो थम जाता है या वो खामोश हो जाता है ठंडा हो जाता है और उसी से फिर मस्तर है सुकूत। और जब ठंडा हो गया थम गया अम मूसा मूसा अलैहिस्सलाम से अल गज़ब गुस्सा गज़ब अखज़ा तो उन्होंने उठा ली अल अलवाहा तख्तियां लौहुन की जमा अलवाह तो उन्होंने तख्तियां उठा ली وَفِي نُسْخَتِهَا اور ان کے نسخے میں ان کے لکھے ہوئے میں ہا کی ضمیر تختیوں کے لیے ہے فی نُسْخَتِهَا اور ان میں جو لکھا تھا وہ کیا تھا ہدن ہدایت تھی وَرَحْمَتٌ اور رحمت تھی لِلَّذِينَ ان لوگوں کے لیے جو ہم کے وہ لِرَبِّهِمْ اپنے رب سے یرحبون وہ ڈرتے ہیں رحبا وہ ڈرا یرحبو وہ ڈرتا ہے جس کی جمع ہے یرحبون وہ ڈرتے ہیں مصدر اس کا ہوتا ہے رحبتن اور اسم الفاعل ہوتا ہے راہب راہب کا نام سنا ہوا نا بحیرہ راہب کرسچنز میں کہ جو علماء ہیں انہیں راہب کہا جاتا ہے اسی سے لفظ رہبانیت بھی ہے لربہم یرہبون جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں واختارا اور چن لیے اختیار کرنا کا لفظ آپ نے سنا ہوگا واختارا موسیٰ اور چن لیے موسیٰ علیہ السلام نے اختارا ماضی ہے یہ ماضی ہی کا لفظ ہے چن لیے واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے فعل ماضی کا اس کا مضارع ہوتا ہے یختارو چن لیتا ہے اور اس کا مصدر اختیار چننا اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے اختیار کرنا چن لینا واختار موسیٰ اور چن لیے موسیٰ نے قومہ اپنی قوم سے سبعینا ستر سبعتن اب گنتی تو دس تک آپ کو آتی ہے جس میں سبعتن ہوتا ہے سات تو سبعینا ستر اس سے پہلے ہم نے پڑھا تھا ثلاثینا تیس اور پڑھا تھا اربعینا چالیس تو یہاں ہے سبعینا ستر رجلن آدمی لمیقاتینا ہمارے مقررہ وقت کے لیے میقات کا مطلب میں آپ کو بتا چکی ہوں فاصلے کے لیے بھی آتا ہے مقررہ وقت کے لیے بھی آتا ہے ہمارے مقررہ وقت کے لیے جو طے کیا تھا اللہ نے فلما پھر جب اخذتهم الرجفۃ اخذت پکڑ لیا مونس کا صیغہ ہے کیونکہ آگے رجفۃ مونس ہے اخذت پکڑ لیا ہم ان کو الرجفۃ زلزلے نے قال کہا موسیٰ علیہ السلام نے ربی اے میرے رب لو اگر شیتا تو چاہتا اہلکتا ہوں تو ہلاک کر دیتا ان کو
अहलकता, तू हलाक कर देता। माजी इसका होता है अहलका, उसने हलाक किया, जिससे ये भी माजी ही है और ये सीगा है हाजिर का। अहलकता, अहलक का उसने हलाक किया, अहलकता तू हलाक कर, तूने हलाक किया। ठीक है, वैसे तो ये माजी ही है ना, तो तू हलाक कर देता। तो मुजारे इसका होता है युहलिकु और मस्तर इहलाकुन। अहलका युहलिकु इहलाकुन। अहलकतहुम, तो तू हलाक कर देता उन्हें, यानी उन आदमियों को, मिन कबल, इससे पहले ही। तू तो अल्लाह चाहता तो बेशक इससे पहले भी हलाक कर देता। वह इया, और मुझे भी। ये इया का लफ्ज कहाँ पढ़ा हमने पहले, इया का ना, तो यहाँ पे है इया मुझे, वो तो है इया का, सिर्फ तुझे, ये मुझे। वह इया और मुझे भी। अतुहलिकुना, सवाल है मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह से, अल्लाह क्या तू हलाक करेगा हमें? अतुहलिकुना बिमा, उस वजह से, फअल सुफहाउ, जो किया बेवकूफ लोगों ने, जुर्म तो किया कुछ बेवकूफों ने, फअला, फअला यफअलु फिलुन, करना, तो उन बेवकूफों ने जब काम किया, अल्लाह तू हमें हलाक करेगा? मिन्ना, हम में से कुछ बेवकूफों ने, कुछ जो बछड़े की पूजा वाला फेल जो उनसे सरजत हुआ, इन हिया, नहीं है ये, इल्ला, मगर फितना, तो तेरी आजमाइश, ये तो तेरी तरफ से एक आजमाइश है, तो दिल्लू, तू गुमराह करता है, बिहा, इसके जरिए, किसके जरिए, आजमाइश के जरिए, अजल्ला युजिल्लू इजलालुन, गुमराह करना, अजल्ला उसने गुमराह किया, युजिल्लू वो गुमराह करता है, उसी से फिर तो जिल्लू तू गुमराह करता है, या होता तो वो गुमराह करता है, और ता लग गया तो तू गुमराह करता है, बिहा इसके जरिए, मन जिसको, तशाउ तू चाहता है, पता दी और तू हदायत देता है, मन तशा जिसे तू चाहता है, वो भी है ना, वह तो इज्जु मन तशा, वह तो जिल्लु मन तशा, जिसे तू चाहता है इज्जत देता है, जिसे चाहता है तू जिल्लत देता है। और यहाँ क्या कहा, तुजिल्लु बिहा मन तशाउ वतहदी मन तशा, अंत वलीयुना, तू हमारा वली है, कारसाज है, दोस्त है, फग़फिर लना, बस तू हमें बख्श दे, माफ फरमा दे, लना हमें, वरहमना, और तू रहम फरमा हम पर, वअंता खैरुल गाफिरीन, और तू बेहतरीन है सब बख्शने वालों में, माफ करने वालों में से, बेहतरीन दुआ जो मूसा अलैहिस्सलाम ने उस वक्त अल्लाह ताला से की। वक्तुब लना, और तू लिख दे हमारे लिए, कतब यक्तुबु, लिखना, फी हाजिहि दुनिया, इस दुनिया में, हाजिहि इस दुनिया, फी में, हसनतन भलाई, व फिल आखिरति, और आखिरत में भी, इन्ना, बेशक हमने, हुदना, रुजू किया हमने, हुदना, हादा यहूदु हौदुन, रुजू करना, हादा उसने रुजू किया, हुदना हम सब ने रुजू किया, नून अलिफ ना हमने, यहूदु मुजारे है, वो रुजू करता है या करेगा, और हौदुन रुजू करना भी होता है, मस्तर है ये, और इसका तर्जमा यहूदी होना भी होता है, हुदना, सॉरी हौदुन, इन्ना हुदना, बेशक हमने रुजू किया, इलेगा तेरी तरफ, आला फरमाया अल्लाह ने, अजाबी, मेरा अजाब, मन अशाऊ, जिस पर मैं चाहता हूँ, अशाऊ, ये जो अलिफ है ना, मैं के लिए है, तशाऊ पीछे पड़ा, तू चाहता है, यशाऊ होता है, वो चाहता है, वतु इज्जु मन तशाऊ, तू इज्जत देता है जिसको तू चाहता है, अगर या हो तो वो चाहता है, नून हो, नशाऊ हम चाहते हैं, तो अलिफ आ गया तो अशाऊ, मैं चाहता हूँ, मन अशाऊ, जिस पर मैं चाहता हूँ, व रहमती, और जो मेरी रहमत है, वसीअत, वो छाई हुई है, घेरे हुए है, कुल्ल शैइन, हर चीज को, व
فَسَأَكْتُبُهَا عَنْ قَرِيب میں لکھ دوں گا اسے. فَاپَسْ سین مستقبل کے لیے سپیسیفائی کرنے کے لیے, اکتبو وہی الف آ گیا میں لکھ دوں گا, اکتبو نکتبو ہوتا تو ہم لکھ دیں گے, یکتبو ہوتا تو وہ لکھ دے گا, اور تکتبو ہوتا تو تم لکھ دو گے, الف آ گیا تو میں لکھ دوں گا. فسا اکتبو, اب اتنے سے لفظ کے ہم نے کتنے ٹکڑے کیے, فا الگ خانے میں لکھیں, پس یا تو, سین ان قریب, اکتبو میں لکھ دوں گا, ہا اسے کسے, ہا کی ضمیر رحمت کے لیے. فسا اکتبوہا پسند قریب میں لکھ دوں گا اسے, للذین ان لوگوں کے لیے, یتقون جو ڈرتے ہیں, جو پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں, جو تقوی اختیار کرتے ہیں, ان لوگوں کے لیے ان قریب میں اپنی رحمت لکھ دوں گا. اور کیا کرتے ہیں وہ, ویؤتون الزکاۃ اور وہ ادا کرتے ہیں زکوٰۃ, دیتے ہیں زکوٰۃ, عطا یاتی وہی اسی سے, یؤتون وہ دیتے ہیں, الزکاۃ زکوٰۃ, والذین اور وہ لوگ جو ہم کے وہ بھی آیاتنا ہماری آیات پر, یؤمنون وہ ایمان رکھتے ہیں, آمن یؤمن ایمان, الذین وہ لوگ جو, اگلی کوالٹی کیا ہے ان کی, یتبعون وہ پیروی کرتے ہیں, اتبع یتبعو اتباع پیروی کرنا, وہ پیروی کرتے ہیں, الرسول رسول کی, الرسول النبی الامیہ رسول نبی امی کی پیروی کرتے ہیں, کس کی, رسول کی, النبی الامیہ امی نبی ہیں جو, الذی وہ جو, یجدون ہوں وہ پاتے ہیں اس کو, کون, بنی اسرائیل, بنی اسرائیل پاتے ہیں ہو اس کو, ہو کی ضمیر کس کے لیے, نبی امی کے لیے, وجد یجدو پانا, وجود اس کا مصدر ہے, تو یہ لفظ یجدونا وہ پاتے ہیں ہو اس کو, مکتوبا لکھا ہوا, مکتوب تو اردو میں عام استعمال ہوتا ہے, کہتے ہیں اس نے مکتوب بھیجا, لکھا ہوا خط بھیجا, خط کو بھی مکتوب کہا جاتا ہے, یجدونہ مکتوباً وہ پاتے ہیں اس کو لکھا ہوا, یعنی بنی اسرائیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر پاتے ہیں اس کو لکھا ہوا کہاں, اندہم اپنے پاس, فی التورات تورات میں, والی انجیلی اور انجیل میں, یا امرہم اس نبی کی کوالٹیز کیا ہیں, خصوصیات کیا ہیں, وہ حکم دیتا ہے انہیں, امر یا امر امر حکم دینا, یا امر وہ حکم دیتا ہے, ہم ان کو بالمعروفی نیکی کا, وینہاہم اور وہ روکتا ہے انہیں, منع کرتا ہے انہیں, عن المنکر برائی سے, اسی سے وہ اس طرح نکلے نا, امر بالمعروف ونہی عن المنکر, اور کیا کرتا ہے, ایک تو امر بالمعروف ونہی عن المنکر کرتا ہے, اور دوسرا ویحل لہم اور وہ حلال کرتا ہے ان کے لیے, حلال کرنا, احل یحل احلال حلال کرنا, وہ حلال کرتا ہے, لہم الطیبات ان کے لیے پاکیزہ چیزیں, طیبت ان کی جمع طیبات, ویحرم اور وہ حرام کرتا ہے, حرم یحرم تحریم حرام کرنا, ویحرم اور وہ حرام کرتا ہے, علیہم الخبائث ان پر ناپاک چیزیں, خبائث خبیث چیزیں, ناپاک چیزیں ان پر حرام کرتا ہے, وَيَزَعُ اور وہ دور کرتا ہے, وَزَعَ يَزَعُ وَزْعُن دور کرنا اتارنا, یہی لفظ آیا ہے, اَلَمْ نَشْرَحْ لَكَ صَدْرَكَ وَوَزَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ وَوَزَعْنَا اور ہم نے اتار دیے آپ سے وہ بوجھ آپ کے, تو یہ وہی لفظ ہے, وَيَزَعُ اور وہ دور کرتا ہے, اتار دیتا ہے, عنہم ان سے, اسرہم ان کا بوجھ, والاغلالا اور وہ توق, گلے کے جو توق ہوتے ہیں, اغلال غلیل کا لفظ بھی سنا ہوگا آپ نے, اللتی وہ جو کانت تھے, علیہم ان پر, اللہ دینا تو وہ لوگ, پہلے تو کوالٹیز
خوبیاں نبی امی کی تھیں اور آگے وہ لوگ ان کا تعلق بتایا جا رہا ہے رسول کے ساتھ تعلق کیا ہے وہ کیا کرتے ہیں پھر تو وہ لوگ جو آمنون ایمان لاتے ہیں آمن یؤمن ایمان سب سے پہلے کیا ایمان لاتے ہیں بھی اس پر وَعَزَّرُوهُ اور وہ ایمان لائے اس پر یا انہوں نے حمایت کی اس کی عَزَّرَ يُعَزِّرُ تَعْزِيرٌ ہوتا ہے قوت دینا طاقت پہنچانا حمایت کرنا عَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ اور انہوں نے مدد کی اس کی نَصَرَ يَنْصُرُ نَصْرٌ مدد کرنا وَنَصَرُوهُ اور انہوں نے مدد کی فعل ماضی صیغہ جمع مذکر غائب ہو اس کی یعنی نبی امی کی وَتَّبَعُوا تیسرا کام کیا کیا اور پیروی کی اچھا یہاں یہ ترجمہ غلط لکھا ہوا ہے یہاں پہ فعل امر بنایا گیا اس کو اور پیروی کرو یہاں پیروی کرو نہیں ہے اس کو ذرا اس کی آپ اس طرح اصلاح کر لیں وَتَّبَعُوا اور انہوں نے پیروی کی اتَّبَعَا فعل ماضی ہے نا اتَّبَعَا اتَّبَعُوا اس کی جمع ہے ٹھیک ہے ان سب نے پیروی کی کس کی النورا اس نور کی الذی وہ جو انزلہ نازل کیا گیا معہو آپ کے ساتھ اولئک وہی لوگ ہیں ہم کہ وہ المفلحون وہ فلاح پانے والے ہیں جن کے اندر جن کا اس طرح کا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تعلق ہے پھر وہی لوگ مفلح ہیں فلاح پانے والے ہیں کامیابی پانے والے ہیں وَلَمَّا سَكَتَ عَن مُوسَى الْغَضَبُ أَخَذَ الْأَلْوَاحَ وَفِي نُسْخَتِهَا هُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلَّذِينَ هُمْ لِرَبِّهِمْ يَرْهَبُونَ اور جب موسیٰ علیہ السلام کا غصہ کچھ ٹھنڈا ہوا تو انہوں نے وہ تختیاں اٹھا لیں اور اس کی تحریر میں تھی رحمت اور ہدایت ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں ہر لیسن سے پہلے ہم جو آیت سنتے ہیں اس میں بھی یہی بات ہے نا قرآن کے لیے قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین تمہارے پاس آ گئی موعظہ نصیحت موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور اور جو تمہارے سینوں کی بیماریوں کے لیے شفا ہے اور ہدایت ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے تو یہاں پہ تورات کے بارے میں بھی وہی الفاظ آئے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام جب آئے غصے سے بھرے ہوئے پہلے تو انہوں نے وہ تختیاں ایک طرف ڈال دیں اور اپنے بھائی کا سر پکڑ کے جھنجھوڑا لیکن جب تھوڑا سا غصہ ٹھنڈا ہوا تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے وہ تختیاں اٹھائیں جن میں ہدایت تھی رحمت تھی لیکن یہ ہدایت اور رحمت کن لوگوں کے لیے ہوتی ہم لربہم یرحبون جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں تقوی والے ہمیں کیا کہا گیا سورہ بقرہ کے شروع میں ذالک الکتاب لا ریب فی ھدل للمتقین یہ کتاب بھی ہدایت ہے قرآن پاک لیکن ان لوگوں کے لیے جو متقی ہیں متقی بھی ڈرنے والے ہوتے ہیں جو ڈرتے ہیں ان میں راہب ہوتے ہیں ڈرنے والے اور ہم میں متقی کہلاتے ہیں ڈرنے والے مومنین ھدم و رحمت للمؤمنین کتاب ہدایت ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے قرآن پاک کے بارے میں آتا ہے ھدل للمتقین یہ ہدایت ہے متقین کے لیے اور یہاں تو رات کے بارے میں سنا ھدم و رحمت للذین ھم لربہم یرہبون جو اپنے رب سے ڈرنے والے واختار موسیٰ قومہ سبعین رجلا لمیقاتنا اور منتخب کیا موسیٰ نے انتخاب کیا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم میں سے 70 افراد کا ہمارے مقررہ وقت کے لیے بنی اسرائیل کے وہ لوگ جو آخری وقت تک اس شرک پر قائم رہے انہیں تو قتل کر دیا گیا یہ ایک تو تطہیر ہو گئی ٹھیک ہے اب موسیٰ علیہ السلام جن 70 لوگوں کو لے کر گئے کوہ طور پر وہ کون لوگ تھے
इनके बारे में भी मुफस्सरीन में मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। कुछ का ख्याल है कि जिन्होंने जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें तौरात लेके आए ना, मूसा अलैहिस्सलाम आके कहा कि ये अल्लाह ताला के अहकामात हैं, तो कुछ लोगों ने कहा कि ये किताब वाकई अगर अल्लाह की तरफ से है तो हम तो आपके साथ चलेंगे, हम जाके देखेंगे कि अल्लाह वाकई अल्लाह कलाम करता है आपसे, जब हम अल्लाह को आपसे कलाम करता हुआ सुन लेंगे तो फिर इसे मानेंगे। चुनांचे उन्होंने 70 लोगों का इंतखाब किया और उन्हें कोहे दूर ले गए। वहां जब अल्लाह ताला ने हजरत मूसा से कलाम किया, अब उन लोगों ने भी सुना वो कलाम, लेकिन फिर उन्होंने एक नया मुतालबा कर दिया। उन्होंने कहा हम अपनी आंखों से अल्लाह को देखना चाहते, वरना हम ईमान नहीं लाएंगे, ये बात हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो इस पर उनको जलजले ने आ पकड़ा। दूसरी राय यह है कि ये 70 आदमी वो हैं जो पूरी कौम की तरफ से बछड़े की इबादत के जुर्म अजीम की तौबा के लिए मूसा अलैहिस्सलाम लेके गए थे कोहे दूर, कि अब अल्लाह से हम माजरत करें, तौबा करें, माफी मांगें। लेकिन जब वहां पहुंचे तो उन्होंने जाकर कहा हम तो अल्लाह को देखना चाहते हैं। और तीसरी ये राय है कि ये 70 आदमी वो हैं जिन्होंने बनी इसराइल को बछड़े की इबादत करते हुए देखा, लेकिन उन्हें उससे मना नहीं किया। तो बहरहाल कोई भी बात हो तो उनको वहां पर जलजले ने आ पकड़ा। जब उन्होंने इस तरह की का मुतालबा किया तो वो जलजले के जरिए हलाक कर दिए। अखज़त हुमुर रजफ़तु, जब जलजले ने उनको हलाक कर दिया तो मूसा अलैहिस्सलाम तो घबरा गए। उन्होंने कहा या अल्लाह, यही तो लोग थे मेरी कौम के बरगजीदा। तो अल्लाह से फरमाने लगे काला रब्बी लौशीता अहलकतहुम मिन क़ब्लु वइय्याया, अल्लाह अगर तू चाहता तो पहले भी तू हमें हलाक कर सकता था, तेरे पास तो कुल्ली इख्तियारात हैं, मुझे भी हलाक कर देता, लेकिन क्या अल्लाह तू हमें हलाक कर देगा हम में से कुछ बेवकूफों की एक हरकत की वजह से? क्या हम सबको हलाक कर देगा कुछ बेवकूफ लोगों की गुनाह की वजह से? कुछ जाहिल लोगों ने जो हरकत की थी उन्हें तो उसकी सजा मिल चुकी, हमने उन्हें अपने हाथों से कत्ल कर दिया, तो क्या उनकी वजह से अल्लाह तो इन सबको हलाक कर देगा? इन ही या इल्ला फितना, तो मगर ये तेरी तरफ से एक आजमाइश है। ज़िल्लू बिहा मन तशा तहदी मन तशा, तू इसके जरिए हलाक हदायत देता है जिसको तू चाहता है और तू गुमराह करता है जिसको चाहता है। पहले गुमराह करता है, तू ज़िल्लू बिहा मन तशा, तू गुमराह करता है इसके जरिए जिसे तू चाहता है और हदायत देता है तू जिसको चाहता है। अंत वलीयुना फ़ग़फ़िर लना वरहमना वअंत ख़ैरुल ग़ाफ़िरीन, तू हमारा वली है, पुश्त पना है, बस हमें बख्श दे, हम पे रहम फरमा, और यकीनन तमाम बख्शने वालों में तो सबसे बेहतरीन बख्शने वाला है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह से ये दुआ की, और अभी ये दुआ आगे भी है कुछ, वक्तुब लना फी हाज़िहि दुनिया हसनतन व फिल आखिरत इन्ना हुदना इलैक, यहाँ तक उनकी दुआ है। कहने लगे और तू हमारे लिए इस दुनिया की जिंदगी में भी भलाई लिखते और आखिरत में भी, और यही अल्फाज है ना जो सूरह बकरा में मुसलमानों को भी सिखाए गए। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के यहाँ ये जो अल्फाज हैं तकरीबन इसी से मिलते जुलती वो दुआ है जो हम तवाफ़ काबा में भी पढ़ते हैं, हर वक्त दुआ ये मांगते हैं दुनिया और आखिरत की भलाई की, रब्बना आतिना फी दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार। फरमाया इन्ना हुदना इलैक, हम तेरी जनाह में रुजू करते हैं, यानी हमसे जो खता हो गई है हम उसका एतराफ़ करते हैं, हम माफ़ी चाहते हैं, हम रुजू करते हैं। अल्लाह ने फरमाया काला अजाबी उसीबु बिही मन अशा, जो मेरा अजाब है मैं पहुँचाता हूँ उसको जिस पर मैं चाहता हूँ, मेरी मर्जी है ये, जिसको चाहूँ मैं अजाब में मुबतला कर दूँ। ये है अल्लाह की बेनियाज़ी, अल्लाह समद बेनियाज़ है, इसको चाहे अजाब दे, जिसको चाहे बख्श दे। और यहाँ अल्लाह ने वही बात फरमाई, अजाबी उसीबु बिही मन अशाऊ, मैं जिसे चाहता हूँ उस अजाब में मुब्तला कर देता हूँ, लेकिन वरहमती वसीयत कुल शई, जो मेरी रहमत है वो तो हर चीज को घेरे में लिए हुए, हर चीज पे छाई हुई है। हदीस में आता है कि अल्लाह की रहमत के 100 हिस्से हैं,
जिनमें से दुनिया में एक हिस्सा उसने भेजा है अपनी रहमत का, जिसकी वजह से माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है। जानवरों को देखें, बिल्ली कैसे अपने बच्चे को लिए लिए फिरती है, क्या उसको क्या गरज होती है उससे। ये अल्लाह की रहमत का वो एक हिस्सा है जो उसने दुनिया में भेजा, और बाकी जो उसकी 99% रहमत है वो आखिरत में अपने बंदों पे निछावर करेगा। अल्लाहुम्मा जालना मिन्हुम। फरमाया, मेरी एक रहमत तो वो है जो हर चीज पे छाई हुई, रहमती वसियत कुल शय, हर शय का वजूद जो है और बका जो है वो अल्लाह की उसी रहमत से है जो उसने दुनिया में भेज दी है। पूरी कायनात का जो तसलसल है वो भी अल्लाह की रहमत का की वजह से है। ये है अल्लाह की रहमत आमा जो तमाम मखलूकात को मिल रही है, लेकिन जो अल्लाह की खास रहमत है जिसके बारे में तुम मुझसे अभी सवाल कर रहे हो, फरमाया वो रहमत फसअक्तुहा, वो तो मैं खास खास लोगों के लिए लिखता हूँ। वो खास खास लोग कौन हैं? अनकरीब लिखूंगा, फसअक्तुहा, उस रहमत को मैं लिखूंगा। लिल्लज़ीना यत्तकूना, नंबर वन, वो लोग जो मुत्तकी होते हैं, जो परहेजगारी इख्तियार करते हैं, जो तकवा वाले हैं, जो डरने वाले हैं। नंबर टू, वयूतूना ज़का, जो ज़कात देने वाले हैं। नंबर थ्री, वल्लज़ीना हुम बिआयातिना यूमिनून, और वो जो हमारी आयात पे ईमान लाने वाले हैं। पहली बात यत्तकून, यूतूना ज़का, यूमिनूना बिआयातिना, हमारी आयात पे ईमान लाने वाले हैं। तीसरी बात, अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूलन नबियल उम्मी यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौरात वल इंजील। तीसरी बात क्या है? जो इत्तबाह करते हैं या करेंगे, अब ज़ाहिर है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उस वक्त तक अभी नहीं आए थे, उस वक्त उनसे बात की जा रही है ना, मूसा अलैहि सलाम जब थे, बनी इसराइल का जो वो वक्त है उस वक्त अभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ुहूर तो नहीं हुआ। अल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूल, जो इत्तबाह करेंगे रसूल नबी उम्मी का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिनको आखिरी रसूल बना के भेजा जाएगा। आपको क्यों नबी उम्मी कहा जाता है? क्योंकि कोई दुनियावी तालीम आपने दुनिया में किसी उस्ताद से हासिल नहीं की, बस अल्लाह ही ने आपको फिर सिखाया, रहमान अल्लामा अल-कुरान। और इस लिहाज से आप उम्मी कहलाते हैं। और अल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन, वो जो पाते हैं उसको लिखा हुआ अपने पास तौरात में और इंजील में, यानी बनी इसराइल को तो मालूम है उनके बारे में कि वो नबी उम्मी आने वाला है, तौरात में लिखा हुआ है उनके बारे में, वो उनके लिए कोई नई बात नहीं है। उस पे भी, उसकी भी वो इत्तबा करेंगे। यामुरुहुम बिल मारूफ, यानी आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं, जिनकी अलामात तो वाज़े तौर पर तौरात और इंजील में पाई जाती हैं, जो पेशीनगोयां जिनके बारे में ये जानते हैं, वो उन्हें नेकी का हुक्म देंगे और बुराई से रोकेंगे और उनके लिए तमाम पाक चीज़ें हलाल कर देंगे। बनी इसराइल पर कुछ चीज़ें उनकी अपनी ही कोताहियों की वजह से हराम कर दी गई थी, सूरह निसा की 168 में भी हमने ये पढ़ा है। इसलिए फरमाया कि नबी उम्मी उन पर ऐसी तमाम जो पाबंदियाँ हैं वो सारी ख़त्म कर देंगे, तमाम पाकिज़ा चीज़ों को उनके लिए हलाल कर देंगे, जैसे वो जो किसी न किसी गुनाह की वजह से उनके जो चीज़ें हराम कर दी गई थी, उनके लिए माल गनीमत हलाल नहीं था, उनके लिए कत्ल की सज़ा सिर्फ कत्ल ही थी, ये नहीं था कि वो दैयत दे के छूट जाए। ये सारी पाबंदियाँ थी, ये सारी शरीयत उन्होंने अपने लिए मुश्किल बना ली हुई थी। तो फरमाया वो सारी जो पाबंदियाँ हैं वो आपके आने से वो दूर हो जाएंगी, और वो नबी उम्मी क्या करेंगे उनके लिए, वो हलाल चीज़ों को, पाकिज़ा चीज़ों को उनके लिए हलाल कर देंगे और नापाक चीज़ों को उनके लिए हराम कर देंगे, और उनके वो सारे बोझ उतार देंगे, उनके वो तौक उतार देंगे उनकी गर्दनों पर जो पड़े हुए होंगे। अल्लती कानत अलैहिम व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइसा व यज़ऊ अन्हुम इसरहुम वल अगलाल अल्लती कानत अलैहिम फल्लज़ीना आमनू बिही, तो जो लोग ईमान लाएंगे उस पर, वअज़्ज़रूहु, और हमायत जिन्होंने, जो लोग उन पर ईमान लाए और जिन्होंने उसकी हमायत की, अज़्ज़रूहु,
वनसरुहु और जिन्होंने उनकी मदद की, वत्तबाउ और उन्होंने पैरवी की उस नूर की, अल्लज़ी उन्ज़िला माअहु जो उतारा गया था उसके साथ, यानी कुरान पाक, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून ये वो लोग हैं जो मुफ्लिह हैं, जो कामयाब हैं। अब देखें जी ये क्या चीज़ें हैं जो अगलाल हैं, जो तौक हैं उनकी गर्दनों के, कौन से वो बोझ हैं, वो तो बोझ उनके तो वो बोझ थे जो मैंने अभी आपको बताया, और भी बहुत सारे हैं, डिटेल में जाएं तो बहुत सारी बातें हैं ऐसी जो उन पे उनकी अपने ही गुनाहों की वजह से उनके गलों का तौक बन चुकी थी। हमने कुछ खुद साख्ता ऐसी माशरती पाबंदियाँ और रसूमात ऐसी हमने गले के बोझ बना लिए हुए हैं जो माशरे के अंदर पहले शुरू तो करते ही है उनको एक इलीट क्लास, ऊपर से कुछ लोग उनको शुरू करते हैं और फिर जब वो रवाज पा जाती हैं फिर ये गरीब लोगों को भी उनके लिए भी ये एक मुसीबत बन जाती हैं, उनके गले का बोझ बन जाती हैं, उनके लिए ये पाबंदियाँ, ये माशरे के अंदर ये जो लानते हैं जो जन्म ले चुकी हैं उनको निभाना बहुत मुश्किल हो जाता है। अपने माशरे को ही देख लें, शादी कितना एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, फरमाया निकाह हो सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है, सादगी से जो निकाह किया जाता है अल्लाह उसमें बड़ी बरकतें रखता है, लेकिन हमने इस शादी को इतना बड़ा गले का बोझ बना लिया है कि बहुत सी लड़कियां इस इंतज़ार में बैठी रहती हैं कि कब मेरे बाप के पास इतने पैसे हों, कब वो मेरी शादी करें। हमने खुद ये तौक अपने गले में डाले हैं, खुद ये पाबंदियाँ अपने ऊपर, और अब तो जो हो चुकी हैं अब तक वो तो हो चुकी हैं, मसीद फटती जा रही हैं। पहले होता था जी एक मेहंदी कर ली शादी के, एक दिन का फंक्शन हमने कई दो दिनों पे ले गए, पहले बारात और वलीमे पे गए, फिर उस पर मेहंदी शामिल कर दी, अब माइयों का एक नया फंक्शन ईजाद कर दिया, ये तो सब हिंदुआना रसूमात तो जो थी सो थी, अब हमने वेस्टर्न कल्चर को भी अपनाना शुरू कर दिया। अब एक ये एक दो सालों से एक नया ही ड्रामा देखने में आ रहा है, या आज ब्राइडल शावर हो रहा है, और आंखें बंद करके हम पीछे चलते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो जिसको फॉलो करता है वो क़यामत के दिन उसके साथ ही होगा। ये बातें पता नहीं क्यों भूल जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम ये हदीस क्यों नहीं, हमें डराती हैं और हमें क्यों खौफ नहीं आता, हम आंखें बंद करके ये गले के तौक अपने बनाए रखते हैं। और फल्लदीना आमनू भी जो लोग ईमान लाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, ईमान लाना ये बुनियादी शर्त है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक की। हमें आपके साथ जो ताल्लुक बनाना है पहली शर्त क्या है, ईमान लाना। ईमान के दो तकाजे हैं, नंबर एक मोहब्बत, नंबर टू अतात, बल्कि पहले नंबर पे अतात। अतात होगी तो फिर ये मोहब्बत का भी फायदा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ला युमिनु अहदुकुम हत्ता यकून हवा तबान लिमा जीतु बिही, उनमें से कोई शख्स मोमिन ही नहीं हो सकता जब तक कि उसकी ख्वाहिशात नफ्स उसके ताबे ना हो जाएं, उस चीज के ताबे ना हो जाएं जो मैं लेकर आया। ये चीज तो हमें अताद पे लेके आएगी। और फिर मोहब्बत के लिए वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्बा इलैही मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन, उनमें से कोई शख्स मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक कि मैं उसे महबूब तर ना हो जाऊं उसके बाप बेटे और तमाम इंसानों से। अब सोच लें हम कहां पे खड़े हैं, हम मोहब्बत के दावे करने वाले, हमारी मोहब्बत कैसी मोहब्बत है। फिर अगले नंबर पे वअज़रूहू, आपकी ताज़ीम करेंगे। जब ये दोनों तकाज़े पूरे हो जाएंगे तो फिर इनका लाजमी नतीजा क्या होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत वो हमारे दिलों में पैदा हो जाएगी, ताज़ीम लाजमी तौर पे पैदा होगी, और जहाँ भी आपका नाम आएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ब खुद ज़बान पर आ जाया करेगा। हुज़ूर का अदब और एहतराम जो है वो हमें मजबूर करेगा कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजें। अज़रूहु व नसरूहु, और आपकी मदद, अब मदद की क्या ज़रूरत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको ज़रूरत नहीं है, आपके जो मिशन था आपका उसकी तकमील के लिए आपको मदद चाहिए, क्योंकि दीन इस्लाम का गलबा आपके फ़राइज़ मनसबी में से था। कुरान में आता है हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, तो ये उसको गालिब करने के लिए। फिर अगली बात है वत्ता बहू, और पैरवी करेंगे उस नूर की, अल्लज़ी उन्ज़िला माअहु जो आपके साथ उतारा गया, इससे मुराद कुरान पाक है। और जो ये सब कर लेगा उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये लोग कामयाब हैं।
बहुत ही मुख्तसर मैंने बताया, ये आयात ऐसी हैं कि इनके लिए हमें घंटों चाहिए। खुद गौर खौज कीजिए और अपने अमल का जायजा लीजिए कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा किस हद तक करते हैं। तिलावत सुनते हैं। ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدون